ये पक्षी जंगल में खुद आग लगाते हैं। सुनने में अजीब लगा ना, लेकिन कुछ पक्षी सच में ऐसा करते हैं। तो देखो, ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले फायर हॉक्स नाम के शिकारी पक्षी जंगल में जानबूझकर आग लगाते हैं। जब इन्हें कहीं आग जलती दिखती है तो ये जलती हुई लकड़ी या टहनी को अपनी चोंच से उठाकर दूसरी जगह गिरा देते हैं, जिससे नया इलाका जलने लगता है। आग फैलने से छोटे जीव, चूहे और कीड़े अपने बिलों से बाहर निकलते हैं, तभी ये उन पर हमला कर देते हैं। यानी आग इनका शिकार करने का हथियार है। इससे ये साबित होता है कि कुछ पक्षी सिर्फ उड़ने में नहीं बल्कि सोचने में भी तेज होते हैं।